आज देखो गंदी हालत, देखो क्या करते हैं ये बाइकों की हालत है, तोड़ दी है ये देखो। आज बहुत गुस्सा आदमी है ये। ओ भाई, ओ भाई डरा रहा है मेरे को। सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू द चैनल। तो कैसी है अपनी जनता। तो यार मुझे ब्लॉग्स बनाने में मज़ा आ रहा है क्योंकि सब कुछ सेट हो चुका है। मतलब मेरा बोलने का मतलब है कि सब कुछ सेट हो चुका है। एडिटिंग सॉफ्टवेयर, थंबनेल का सब कुछ सेट हो चुका है। अब मेरा पहले आईफोन में थोड़ी दिक्कत हो रही थी लेकिन अब सब कुछ ठीक हो चुका है। अब मतलब इतनी दिक्कतें नहीं बची है, मतलब जो भी है वो अपने कंट्रोल में है। तो अब धीरे धीरे आईफोन में यार थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी एडिटिंग के बारे में, लेकिन अब सब कुछ कंट्रोल में आ चुका है। अब भाई मज़ा आता है ब्लॉगिंग करने में। तो भाई आज जो होगा, आज का ब्लॉग जो होने वाला है वो होने वाला है कि हम जो RC 390 है ना भाई सुबह भाई की, उसमें डलवाने वाले हैं टायर मिशेलिन का रोड पायलट 5। तो भाई काफ़ी ख़तरनाक वीडियो होने वाली है। तो वो उसने मुझे यहीं कहीं पे मिलना था, पता नहीं कहाँ है वो है। तो गाइस वो खड़ा हुआ है, वो फोन तो रिंग कर रही। और भाई जी कैसे हैं आप? कहाँ पे डलवाना टायर? या मम्मी नहीं चल, ये है इधर, ये खोल देगा बंदा। चल आजा मैं बताता हूँ। तो गाइस इसमें टायर डलवाना है, मशीन ही नहीं है यहाँ पे किसी के पास टायर डालने वाली। तो अब जिसके पास होगी वहीं पे डलवाएंगे टायर। बाकी यार एंगल बताओ कैसा आ रहा है। और फुल पावर आज छोड़ के चले हुए हैं हम। भाई जी हाँ टायर पाए देंगे तेरा। वो गाइस गंदा लिपटा हुआ है। चल तो चल, तेल नहीं आ रहा। तेल भी पॉइल है, पॉइल ना नहीं है फिर पवाने तो पवाने नहीं पाना तेरी च। सो गाइस हम आ चुके हैं RC 390 पे। खतरनाक, ओ भाई धीरे चलो, धीरे मिस मार जाएगी यार ये। ओए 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 धीरे, ओ बैच ओए धीरे चल भाई, भाई डर लगता है यार। गाइस ये देखो भाई वो चक्की पकड़ी रखे ना भाई पे, मेरी वीडियो बन रही है। क्रैश हुआ टायर, टायर डालते हुए आज देखो गंदी हालत, देखो क्या करते हैं ये बाइकों की हालत है, तोड़ दी है ये देखो, देखो देखो भाई पूरी तोड़ दी है इस बंदे ने, छपरी साला। कोई इज्जत नहीं है बाइक की। गाइस ये चेक करो गाइस, टायर चेंज हो रहा है और डलेगा ये वाला मिशेलिन रोड पायलट का।
बाइक क्या हालत है। आओ में ये टायर सुबह बाइक की फटी हुई है और मैं यहाँ से छोड़ रहा हूँ। अब गया ये यार अब भाई पकड़ जब खराब आउट ऑफ कंट्रोल हो तो फिर नहीं थंबनेल यही आया। अगर इतने हम अपनी बाइक का पाए तो फिर ये तो भैया 11,000 कर देते सीधा कद की बाहर होनी खड़ रही है आवाज ही रहना ही आगे नहीं टायर गायब सुबह अगले रोज सुबह देख रहा है हमारी बाइक कार से टायर टायर डल रहा है। हाँ जी ये भाई मत भाई क्या मतलब डालना मत भाई हुए थे क्या हुआ क्या बोला आपने क्या गाइस गलत टॉपिक पे बात छूट चुकी है। ये देखो बाइक तोड़ दी इसने क्रैश हो गया बाइक का। और कहाँ गया है बाइक ये देखो चक्कर। बड़ी गलती की थी वो तो सुपर बाइक चल भाई सो गाइस टायर डल चुका है RC 390 में थोड़ी सी तो भाई की फट चुकी है गाइस। गंदी भागती है गंदी मशीन है ये। ओ गाइस बहुत कुत्ता आदमी है ये। ओ भाई ओ गाइस धीरे चलो भाई बहुत तेज चल रहा है यार। फाड़ के रख दी मेरी। तो गाइस ये कुत्ता है। ओ भाई डरा रहा है मेरे को। अभी भाई ठीक नहीं हुई है इसकी तब भी भगा रहे। ओए ऐसे नहीं चलो नहीं जाना। जय माता की। वो गलत शब्द बोलता मात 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 गलत शब्द बोलता। गाइस जब भी जय माता की बोली जाती है तो वो भाई का क्रैश हो जाता है या किसी और का। मान नहीं लेना ठीक है। तो गाइस चलते हैं यहाँ से। चलो तो चलो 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 फिर चलो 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 गाइस। तो गाइस अभी हो गया था गलत सीन। तो गाइस इसी के साथ करते हैं वीडियो का एंड फिर मिलते हैं किसी एक और प्यार से वीडियो के साथ। टिल देन बाय बाय हैव अ नाइस डे गाइस।